বাজারে নির্ভরতা কমিয়ে আত্মনির্ভরতার পথে বড় পদক্ষেপ নিল ইছাপুর মেটাল অ্যান্ড স্টিল ফ্যাক্টরি এখন থেকে ভারতীয় প্রযুক্তিতে এখানেই তৈরি হবে অ্যালয় স্টিল ওয়ার্ক রোল যা আগে সম্পূর্ণভাবে চীন থেকে আমদানি করা হতো এর ফলে প্রতিবছর প্রায় তিনশো কোটি টাকার সাশ্রয় হবে এবং চীনের বদলে ভারত নিজেই এই বাণিজ্যের সুবিধাভোগীও হতে পারবে এই বিশেষ অ্যালয় স্টিল ওয়ার্ক রোলের মাধ্যমে লোহার বার চেপে বড় আকারের স্টিল শিট তৈরি করা হয় যা রকেটের খোল রকেট লঞ্চার এবং জাহাজ নির্মাণ সহ নানান গুরুত্বপূর্ণ প্রতিরক্ষা ও শিল্পক্ষেত্রে ব্যবহৃত হয় আগে ভারতীয় সেনাবাহিনী থেকে সরকারি বেসরকারি ইস্পাত কারখানাগুলো এই রোল চীন থেকে কিনতে বাধ্য ছিল অ্যাকচুয়ালি যেসে আপনি জানতে হ্যাঁ কি দু হাজার চব্বিশ পঁচিশ মেটাল অ্যান্ড স্টিল ফ্যাক্টরি নে ইয়ার অফ ইনোভেশন কে इसको हम लोग बनाए हैं और इसके तहत हम लोग आलो स्टील वर्क रोल जो कि हमारे बहुत सारे स्टील प्लांट में यूज़ होता है जैसे कि बोकारो स्टील प्लांट हुआ या राउरकला स्टील प्लांट हुआ वहाँ पे जो कोल्ड रोल सीड बनाने के लिए ये वर्क रोल के रूप में यूज़ होता है और इसका जो एंड यूज़ है हमारे मैंने डिफेंस में भी लगता है प्लस उसको सिविल यूज़ भी उसका होता है तो ये एक अनोखा प्रोडक्ट है जो कि पहले हम लोग इम्पोर्ट करते थे और चाइना और अदर कंट्री से इसको हम लोग इम्पोर्ट करते थे तो ये जो ईयर ऑफ इनोवेशन में ये हम लोगों ने एक आर एन डी प्रोजेक्ट के हिसाब से इसको लिया था और इसको हमने अभी उसका बना के सक्सेस हो के उसको अभी हम लोग बोकारो स्टील प्लांट में पाँच अगस्त को भेजे हैं जो स्टील वर्क रोल है जी इसका फंक्शन क्या मतलब जो कोल्ड रोल स्टील होता है कोल्ड रोल सीट होता है जो कि हमारा डिफेंस आयरन सीट शीट जो होता है जो कि डिफेंस में भी यूज होता है सिविल मैंने यूज होता है उसके लिए ये रोल रोलिंग के रूप से यूज़ कर मैंने दो रोल के बीच में ये उसको मैंने दो रोल जो रहता है वही रोल उसको वर्क रोल बोलते हैं जिसके अंदर ये आयरन मैंने आयरन का जो है। सीट है वो बनता है आयरन सीट बनता है दो रोल के बीच में मैंने पीस के वो आयरन रोल बनता है वही जो वर्क उसको रोल बोलते हैं वही रोल हम लोग बना रहे हैं रहे कितना रुपया था आज इंडिया में नहीं इसमें अभी जैसे वो जो हमारे जो पब्लिक सेक्टर जो कंपनी है सेल के बोकारो स्टील प्लांट और राउरकेला स्टील प्लांट वहाँ पे कोल्ड रोलिंग मिल्स हैं उसमें करीब करीब तीन सौ करोड़ के आसपास का जो रोल वर्क रोल लगता है हर साल लगता है उनको उसको छोड़ के भी बहुत सारे मैंने मैंने स्टील सेक्टर हैं प्राइवेट सेक्टर में जो कि मैंने कोल्ड रोल सीट बनाते हैं उनको भी ये लगेगा लेकिन हम लोगों को जो प्राइमरी एस्टिमेशन है वो तीन सौ करोड़ का हम लोगों को सेविंग हो सकता है इसमें इम्पोर्ट सब्सटिट्यूट बिजनेस मिलेगा और इम्पोर्ट सब्सटिट्यूट कर सकते हैं कहाँ से आता है पहले कहाँ से रोल आता है তবে এই উদ্যোগে যেমন অর্থনৈতিক সাশ্রয় হবে তেমনি বাড়বে কর্মসংস্থানের সুযোগও বর্তমানে এটি আত্মনির্ভর ভারত ও মেক ইন ইন্ডিয়ার আরেকটি বড় সাফল্য হিসেবে দেখা হচ্ছে উত্তর চব্বিশ পরগনা থেকে শুভজিৎ সরকারের রিপোর্ট लोकालन बांगला